Whirlpool Vitamagic रेफ्रिजरेटर कूलिंग हो रहा है। सब कुछ वर्क कर रहा है। डिस्प्ले पीसीबी कंडेंसर भी इधर में। ड्रायर तो गर्म है मगर इसमें एक प्रॉब्लम है, कंप्रेसर में आवाज आ रहा है। अभी आवाज सुन पा रहा है, रिकॉर्डिंग हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, इसमें कंप्रेसर का इश्यू है। जहाँ छोटा घर रहेगा वहाँ पे आवाज इरिटेट करेगा, तो कंप्रेसर का इश्यू है ये। इस तरह का आवाज कर रहा है, तो इसमें कंप्रेसर का इश्यू है, इसमें कंप्रेसर खराब है। व्हर्लपूल विटामैजिक रेफ्रिजरेटर, इसमें कंप्रेसर में आवाज़ आ रहा है, तो कंप्रेसर उसमें चेंज करना पड़ेगा। वारंटी में है, इसके लिए हम कुछ नहीं करेंगे, कंपनी का उसका वारंटी है। हमने सिर्फ चेक किया और हमने कहा जैसे कंप्रेसर में आवाज़ है, कंप्रेसर चेंज करना पड़ेगा। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू।